जब पाकिस्तानी बिल्ली का मालिक इंडिया के दुबले पतले बिल्ली को देखता है तो जोर जोर से हंसने लगता है। यह देखकर इंडियन बिल्ली का मालिक उदास होकर घर की ओर दौड़ता है और बिल्ली को जादुई गाजर का जूस पिलाता है। फिर बिल्ली हर रोज जिम जाकर डंबल से वर्कआउट करता है और कुछ ही दिनों में फौलादी बॉडी बना लेता है। इसके बाद वह पाकिस्तानी बिल्ली को रेसिंग मुकाबले की चुनौती देता है। फिर तेज तर्रार रेस का आगाज होता है और दोनों फुल स्पीड में दौड़ते हैं। यह देख पाकिस्तानी कहते हैं हमारा बिल्ली जीतेगा और इंडियन फैंस कहते हैं हमारा बिल्ली ही जीतेगा। लेकिन दोनों ही एक साथ फिनिश लाइन पार करते हैं। अब विनर का फैसला वोटिंग से किया जाएगा। पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाले कमेंट करेंगे और इंडियन बिल्ली को जिताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। देखते हैं किसमें है दम।